of the most gracious and the most merciful. My name is Adarin and I am your English teacher. Today we are going to start the grammar portion of 8th class and the topic we are going to discuss is present perfect continuous tense. The very simple topic of English grammar. Okay? Sirf, there are only two things to understand in this, particularly in this tense. These are since and for. Okay? Since and for. I am trying to deliver this lecture in Urdu because it is quite mandatory to understand the grammar because it is very important for writing as well as for speaking. Okay? If you want to be the good learner, if you want to be the good speaker as well as a good writer, so you must have grip on grammar. Okay? It shows that action has started in the past and has continued up to the present time. Means a action aapne स्टार्ट हुआ है का पास्ट के अंदर वो स्टार्ट हुआ है लेकिन स्टिल वो प्रेजेंट के अंदर भी कंटिन्यू है मींस कंटिन्यू मतलब मींस जारी है एक एक्शन जो के पास्ट में स्टार्ट हुआ वो एक्शन कंप्लीट नहीं हुआ फिनिश नहीं हुआ अभी भी वो एक्शन चल रहा है मींस मैं 10 साल से टीचिंग कर रहा हूं ठीक है आई हैव बीन टीचिंग सिंस या फॉर अगेन बताइए I have been teaching for 10 years क्योंकि मैंने particular time period नहीं बताया ठीक है अब since और for कहाँ भी पहले तो इसको समझने की कोशिश करें कि क्या ये होता है देखिए वो action जो कि past से start हुआ still continue है present में मैं बचपन से पढ़ रहा हूँ ये बचपन से आपका action start हुआ है still this action is continue ठीक है नहीं समझ रहे देखिए आप जब भी आप past के action की बात करेंगे जो कि past में start किया आपने अभी तक कंटिन्यू है मींस शायद आफरीदी बचपन से क्रिकेट खेल रहा है या 16 साल की उम्र से क्रिकेट खेल रहा है सर हैदर इतने साल से पढ़ा रहे हैं या मैं बचपन से इस ये गेम खेल रहा हूं तो आप क्या बता रहे हैं आप कभी भी मींस व्हेनेवर यू मेक दीस टाइप ऑफ सेंटेंसेस यू मस्ट यूज द फार्मूला ऑफ प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस ठीक है, I hope ये definition समझ आई होगी। आपको मैं फिर बता रहा हूँ, in a simple words, past में जो action start किया आपने, still वो action continue है, कब, किस present time के अंदर भी, action finish नहीं हुआ, still वो आप काम कर रहे हैं, means वो काम जारी है, ठीक है? उस action को कौन सा tense कहता है? Present perfect continuous tense, ठीक है? अब इसके पहले भी verb की और formula की बात करूँगा, फिर later हम क्या करेंगे sense of for की बात करेंगे helping verb basically has और have और been के साथ इसमें आप लगाते हैं verb की कौन सी form होती है verb की fourth form ing form verb की fourth form कौन सी थी ing form means playing working teaching going coming ये सारी क्या हैं ये सारी ing forms of verb हैं ठीक है और has और been के साथ आप sentence बनाएंगे means अब इसके formula पे आते हैं subject has been plus ing form plus object plus since for और उसके बाद जो भी आप specific बताना चाहते हैं non specific time आप बताना चाहते हैं ठीक है जैसे मैंने बताया I have been playing cricket since morning ठीक है मैं सुबह से cricket खेल रहा हूँ अब बात यह आती है कि has किसके साथ लगेगा और have किसके साथ लगेगा आपके पास subject है I you we they T-H-E-Y They She He It Name Singular और plural भी हो सकता है ठीक है इनके साथ आप लगाएंगे I U V T के साथ I have You have She have Been ठीक है sorry She नहीं She के साथ क्या लगाएंगे ठीक है He She It Any name के साथ आप क्या लगाएंगे Has Means She has been He has been, Ali has been, ठीक है? जब भी आप अली के साथ, she के साथ, he के साथ sentence बनाने की कोशिश करेंगे या आप बनाएंगे, तो आप उसके साथ has लगाएंगे। I, you, we, they, that means they have been playing cricket. नहीं समझ आया? देखिए, they के साथ मैं have लगा रहा हूँ और plural के साथ भी have लगाऊंगा, singular के साथ आप लगाएंगे has लगाएंगे, ठीक है? और been understood है, been क्या है plus के साथ? इस tense के formula में been understood है। been आपका आएगा और fourth form of verb है मैंने आपको बात बताई कि fourth form of verb कौन सी होती है ing form of verb होती है
ठीक है। अब जब आप नेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे, मींस व्हेन वी मेक अ नेगेटिव सेंटेंस, वी पुट नॉट इन द मिडिल, इन द मिडिल ऑफ हैव, इन द मिडिल ऑफ हैव एंड बी, ठीक है। मींस आई हैव नॉट बीन, आई हैव नॉट बीन प्लेइंग क्रिकेट सिंस ऑल्सो, ठीक है। जब भी आप इंटरोगेटिव सेंटेंस बनाएंगे, नेगेटिव सेंटेंस वो सेंटेंसेस होते हैं जिसमें आप मना कर रहे होते, ठीक है, इसमें आप किसी काम से इनकार या हो रहे होते हैं, मींस आप कहते हैं कि मैं ये काम नहीं करता, ठीक है। इंटरोगेटिव सेंटेंसेस में इन विच वी लाइक आस्क अबाउट समथिंग, जिसकी किसी भी चीज के बारे में आप पूछते हैं, तो आप क्या बोलते हैं कि भाई आप उसमें आप हेल्पिंग वर्ब को फेल लिखेंगे, लेकिन ये हेल्पिंग वर्ब है, मैंने फिर बताया आपको कि बीन अंडरस्टूड है, हैव आई बीन, ठीक है, फिर बता रहा हूं कि ये हेल्पिंग वर्ब है, बीन अंडरस्टूड है, हैव है, मैंने आपको बताया कि जब भी आप इंटरोगेटिव बनाएंगे, यू हैव टू राइट हेल्पिंग वर्ब फर्स्ट, देन आफ्टर दैट यू विल हैव टू पुट सब्जेक्ट, ठीक है, तब उसके बाद आप क्या लगाएंगे, सब्जेक्ट लगाएंगे, हैव आई बीन प्लेइंग क्रिकेट सिंस, और जो भी आप लगाना चाहिए, ठीक है, ये क्वाइट क्लियर हो गया, मेरे ख्याल से क्लियर हो गया। इस सेंटेंस में कहते हैं अफर्मेटिव, इसको कहते हैं आप नेगेटिव, इंट्रोगेटिव, इंट्रोगेटिव नेगेटिव, ठीक है, ये आपके चार फॉर्मूलाज हैं, ये इसको आप देख लीजिएगा, और फिर हम सिंस और फॉर के ऊपर बात करते हैं, ठीक है। सिंस बेसिकली यूज होता है स्पेसिफिक टाइम के लिए, फॉर बेसिकली यूज होता है नॉन स्पेसिफिक टाइम के लिए, ठीक है। अब स्पेसिफिक टाइम क्या हो गया, लाइक I have been playing cricket since morning. Means आप एक particularize कर रहे हैं, एक specify कर रहे हैं कि मैं morning से cricket खेल रहा हूँ, means मैं सुबह से cricket खेल रहा हूँ, ठीक है। मैं बचपन से, means बचपन, you are particularizing the thing, you are specifying the thing कि मैं बचपन से पढ़ा रहा हूँ, तो means आप बचपन से एक काम कर रहे हैं, specify हो गया, listener को आपने बता दिया कि मैं बचपन से कर रहा हूँ, स्पेसिफिक करके आपने उसको बता दिया, आपने उसको पर्टिकुलराइज कर दिया कि मैं बचपन से कर, ठीक है। अब जब आप बोलेंगे मैं दो घंटे से कर रहा हूं, तो इसके अंदर आई हैव बीन टीचिंग फॉर टू आवर्स, अब मैं फॉर टू आवर्स जब मैं बोलूंगा, इसके अंदर स्पेसिफिकेशन नहीं है कि कौन से दो घंटों की बात हो रही है, कौन से दो आवर्स की बात हो रही है, इसके अंदर स्पेसिफिकेशन नहीं है। मैं 10 साल से क्रिकेट खेल रहा हूं, I have been playing cricket for 10 years, इसमें 10 year का पता नहीं है कि मेरी जिंदगी के कौन से 10 सालों में बात हो रही है, ठीक है। स्पेसिफिकेशन की जब बात आएगी तो आप उसमें सेंस लगाएंगे, कभी भी फोर जब तब आप लगाएंगे जब नॉट स्पेसिफिक टाइम होगा, जब आप पर्टिकुलराइज करके लिसनर को या राइटर को नहीं बताएंगे तो उसमें आप फोर लगाएंगे, ठीक है। नॉन स्पेसिफिक टाइम के लिए आप फोर लगाते हैं, स्पेसिफिक टाइम के लिए आप सिंस लगाते हैं। देखिए मैं फिर बता रहा हूं, इसको जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे ये चीजें समझ नहीं आएंगी, यू विल नॉट अंडरस्टैंड द टॉपिक लाइक, जब तक आप उसकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे, ठीक है। और सिंस ऑफ फोर में देखिए वीडियो वी डोंट हैव दैट मच टाइम टू एलिबोरेट और टू एक्सप्लेन ऑल द थिंग्स ऑल द टॉपिक्स in 5 or 6 minutes, but we are trying our best, हम अपनी कोशिश पूरी कर रहे हैं, ठीक है। Since मैंने फिर बताया आपको specific और 4 non-specific time के लिए, अब आप इसके ऊपर sentences बनाएं, जैसे कि morning हो गया, evening हो गया, childhood हो गया, ठीक है। इस सब के साथ आप क्या लगाएंगे, since लगाएंगे, ठीक है। और time हो गया means में 10 बजे है, तो 10 बजे के साथ भी since आप लगाएंगे, ठीक है। फिर 4 आप non-specific time के साथ लगाएंगे, 10 साल, 10 महीने, 10 सदियां, 10 सेंचुरी, कुछ भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। आई होप कि ब्रदर परफेक्ट फॉर्म कंटीन्यूअसनेस आपको समझ आया होगा, ये बेसिकली ग्रामर पोर्शन का आपका एक फर्स्ट टॉपिक ऑफ ग्रामर पोर्शन। इंशाल्लाह इन द अपकमिंग वीडियो, इन द अपकमिंग वीडियो विल डिस्कस द अदर टॉपिक्स ऑफ ग्रामर और उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। सो थैंक यू सो मच, आई होप कि आप अपना ख्याल रख रहे हो, और इफ यू हैव एनी क्वेश्चन, एनी क्वेरी रिगार्डिंग दिस टॉपिक, यू कैन आस्क मी। थैंक यू सो मच, सी यू।